नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नेचुरोपैथ एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट। आज मैं आपके लिए लाई हूं, अगर किसी भी व्यक्ति को नोज से पानी आता है, कफ है, कोल्ड है, तो उसके लिए क्या ट्रीटमेंट है। दोस्तों, उसके लिए आपको चाहिए ये 2 कलर के पेन, एक ग्रीन और एक ब्लैक। आपने ग्रीन कलर के पेन से क्या करना है, अपने लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड पे लगेगा। दोनों हाथों की आपने इंडेक्स फिंगर के ऊपर आपने इस जगह पर देखिए, इस जगह पर ये जोड़ है, फर्स्ट जोड़ है, जॉइंट के ऊपर एक इस तरह से डॉट लगानी है, इस तरह से ग्रीन कलर का, ठीक है। और उसके जरा सा नीचे, हल्का सा नीचे, ठीक उसी की सीध में एक ब्लैक कलर का इस तरह का डॉट लगाना है। ये देखिए, इंडेक्स फिंगर पे लगेगा, ये फर्स्ट जोड़ के अंदर ही लगेगा, एक पहला जोड़ के ऊपर, जो दूसरा उसके जोड़ के हल्का सा नीचे थंब साइड लगेगा, इस थंब की साइड पे लगेगा ये। और इसी तरह से आपने लेफ्ट हैंड पे भी इस तरह से लगाना है, सॉरी राइट हैंड पे भी इस तरह से लगाना है। अपने थंब की साइड लगेगा और दूसरा इस तरह से, ये 2 पॉइंट, ये देखिए 2 पॉइंट लगाने हैं, एक ग्रीन और नीचे ब्लैक। ये दोनों हाथों पे लगाने हैं। कम से कम आपको ये लगाना है 10 दिन तक। बाकी अगर पहले ठीक हो जाता है तो आप पहले बंद कर दीजिए, लेकिन अगर पहले ठीक नहीं हो रहा, आप 2, 4, 5 दिन लगते हैं, तो आप इसको 10 दिन तक आराम से लगा सकते हैं। दिन में लगाना है, 5 से 6 घंटे तक लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है, ठीक है। थैंक यू दोस्तों। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट जरूर करें। थैंक्स दोस्तों।